अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज मैं आ गई फिर से एक धमाकेदार वीडियो लेकर और ये चैलेंज है मेरा आलिया के साथ। तो हम आज लेके आए हैं अंडा करी, चावल, रोटी, सलाद और छाछ। और हमें वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो